को भी, और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं राजा रानी पराठा बनाने के लिए हमें क्या क्या चीजें चाहिए और कैसे बनाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आटा पहले ही गूंथ के रख लिया था। जैसे हम लोग आलू का पराठा बनाने के लिए आटा गूंथते हैं ना, एक सॉफ्ट डो बना के तैयार करना है, बिल्कुल वैसे ही हमने आटा गूंथ के तैयार कर लिया था। और अब मैं इसे ढक के रख दूंगी, और तो इसके बाद हम बनाएंगे आलू के पराठे की जो स्टफिंग होती है वो। तो चलिए बनाते हैं। गैस पे मैंने रखी है कढ़ाई, और कढ़ाई में मैं डालूंगी सरसों का तेल 2 से 3 चम्मच के लगभग। आप जो भी कुकिंग ऑयल पसंद करते हो वो आप डाल सकते हैं। तेल को अच्छे से गरम कर लेना है, और सरसों का जो तेल होता है उसे तो काफी अच्छे से गरम करना होता है ताकि उसका जो स्मेल है वो निकल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तेल से धुआं आ रहा है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा जीरा, और जीरा डालने के बाद जब जीरा हमारा थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तो उसमें हम डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज और 2 से 3 हरी मिर्च बारीक कटी हुई। और आप चाहें तो इसमें टमाटर वगैरह भी डाल सकते हैं इस टाइम पे। प्याज और हरी मिर्च को थोड़ा सा भूनने के बाद तो 1 से 2 मिनट बस इसे भूनना है, और ऐसा नहीं है कि प्याज को ब्राउन करना है, बस थोड़ा सा इसको भूनना है ताकि इसका जो कच्चापन होता है वो निकल जाए। तो बस ऐसे ही लगातार चलाते हुए 1 से 2 मिनट तक इसे भूनेंगे। और अगर आपको टमाटर डालना है तो इस टाइम पे टमाटर भी डाल सकते हैं। और उसके बाद अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच के लगभग लाल मिर्च का पाउडर, तीखा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं जितना तीखा आपको पसंद हो, और आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है, और इस टाइम पे मैंने गैस की हीट को बिल्कुल लो पे रखा है। और अब मैं इसमें डालूंगी उबले हुए आलू। यहाँ पे मैंने 4 से 5 बड़े आलू को बॉईल करके छील के उसको मैश कर लिया था, वो मैं इसमें डाल दूंगी, और मसालों के साथ में इसे अच्छे से भून लेना है। फ्रेंड्स अगर आप जैसे समोसे का आलू बनाते हैं उस तरीके से भी बना के यूज कर सकते हैं, नहीं तो डोसे वगैरह का जो आलू बनता है उस तरीके से भी बना के यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आलू को काफी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि जो इसमें गुठलियाँ हैं वो भी टूट जाए और आलू अच्छे से मैश हो जाए मसालों के साथ में। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालना है। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है, और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, इसको थोड़ा सा हाथ पे क्रश करके डालेंगे। और उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ। कसूरी मेथी डालने से ना पराठे का जो स्वाद है वो और भी ज्यादा बढ़ जाता है, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं काफी अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ। इस तरीके से स्टफिंग बनाएंगे तो बहुत ज्यादा टेस्टी बनता है, और बनाना भी इसे बहुत ज्यादा आसान है। फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा देखिएगा और रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ज्यादा टेस्टी बनता है और सबको बहुत पसंद आता है। तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा ना कुटा हुआ सौंफ डाल रही हूँ, आप चाहें तो साथ में थोड़ी सी कुटी हुई धनिया भी डाल सकते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसका जो मसाला हम लोग आलू का बना रहे हैं उसको आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी बना सकते हैं, जैसा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डालेंगे। अगर आपके पास अमचूर पाउडर या पानी पूरी का मसाला है तो 2 में से 1 चीज आप डाल सकते हैं। तो फिलहाल तो मैं इसमें डालूंगी अमचूर पाउडर। तो 1 छोटा चम्मच मैंने अमचूर पाउडर लिया है वो इसमें डाल देंगे, और 1 छोटा चम्मच डालेंगे होममेड चाट मसाला, और इससे इसका टेस्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। अगर आपको होममेड चाट मसाला की रेसिपी चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी। और यहाँ पे मैं थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी शिमला मिर्च और गाजर इसमें डाल दे रही हूँ। इस टाइम पे मैंने गैस की हीट को बंद कर दिया है, और इसमें थोड़ा सा हम चीज भी डाल देंगे। फ्रेंड्स इसमें जो मैंने सब्जियां ऐड की और चीज ऐड किया वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से और भी ज्यादा डाल सकते हैं। और अगर आप चाहें तो ये जो सब्जियां हैं जब मैंने प्याज डाला उस टाइम पे भी डाल के भून सकते हैं, लेकिन अगर आपको स्ट्रीट फूड का फ्लेवर चाहिए तो इस तरीके से बनाइएगा जैसे मैंने बाद में सब्जियों को ऐड किया वैसे ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफी अच्छे से चीज और जो सब्जियां मैंने इसमें ऐड की है वो मिक्स हो रही है, और गैस मैंने अभी बंद कर दिया है, और आलू जो है वो गर्म है तो चीज भी काफी अच्छे से इसमें मेल्ट हो रहा है। और अगर ये नहीं भी मेल्ट होता, आलू ठंडा भी रहता ना तो ये सिकते टाइम तो मेल्ट हो जाता है, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। ये आलू की स्टफिंग हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब हम पराठे बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू की स्टफिंग रेडी है, आटा गूंथ के रखा है, और साइड में मैंने थोड़ा सा सूखा आटा भी ले लिया है डस्ट करने के लिए। तो बस हमें थोड़ा सा इसका आटे का एक गोला सा बना लेना है जैसे हम लोग आलू का पराठा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आटा निकाला और इसको हम बेलना शुरू करेंगे। तो आप चाहें तो इसको हाथ से अच्छे से कटोरी का शेप देके इसमें स्टफिंग भर के पराठा बनाइए, नहीं तो थोड़ा सा इसे रोटी के जैसा बेल के उसके बाद इसमें स्टफिंग डालिए फिर पराठा बनाइए। तो ये दोनों तरीका ये बहुत अच्छा है। तो बस इसी तरीके से हमें बनाना है। एक मैंने बना के रख दिया है, ये दूसरा बना रही हूँ तो आपको दिखा रही हूँ। तो बस इसको ऐसे रोटी के जैसा बेल लेना है। मैं तो जब भी पराठे बनाती हूँ ना पहले 3-4 ऐसे रोटी के जैसा बेल के रख लेती हूँ, उसके बाद फटाफट स्टफिंग डालती हूँ और उसको भर के तवे पे डालती हूँ बेलने के बाद। तो एक साथ में कई आप आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि ये रोटी के बीच में मैं आलू की स्टफिंग रख दूँगी और थोड़ा थोड़ा इसे स्प्रेड कर दूँगी, और उसके बाद एक साइड से उठा के इसे मोड़ लेना है। तो बिल्कुल ऐसे ही इसे मोड़ते हुए पैक करना है, और इसके ऊपर का जो पार्ट होता है ना उसे निकाल देंगे ताकि जो पराठा है वो अंदर से भी अच्छे से बने। नहीं तो जब भी कुछ लोग होते हैं ना इसको अंदर ही मोड़ के स्टफिंग में कर देते हैं तो वो बीच में आटे का एक गोला सा आ जाता है, वो अच्छा नहीं लगता। तो बस इसको मैंने ऐसे कर लिया। अब थोड़ा सा इस पे आटा डस्ट करूँगी और उसके बाद इसे बेलेंगे जैसे हम लोग पराठा बनाते हैं नॉर्मल, वैसे ही आलू का पराठा वैसे ही बेलना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इसकी साइज अपने हिसाब से बना रही हूँ, आप चाहें तो छोटे छोटे पराठे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से आप एक बड़ा पराठा बनाएंगे ना तो एक खाने के बाद दूसरा खाने की जगह नहीं रहेगी पेट में। तो बस इस तरीके से इसे अच्छे से बेलेंगे चारों तरफ से घुमा के जैसे मैं बेल रही हूँ, और उसके बाद इसे हमें तवे पे डाल देना
जाएगी। और यहाँ पे मैंने लोहे का तवा रखा है, आप चाहे तो नॉनस्टिक पैन में भी बना सकते हैं, जिसमें आपको बनाना आसान लगे, कंफर्ट लगे, उसमें आप इसे बना सकते हैं। तो बस अब मैं इसमें डाल दूंगी पराठे को। थोड़ा सा इसे संभाल के उठाने की जरूरत है ताकि पराठा टूटे नहीं। और उसके बाद इस पे हम थोड़ा सा घी लगाएंगे, आप चाहे तो घी बटर जो भी खाना पसंद करते हैं वो लगा सकते हैं। और उसके बाद पराठे को हमें दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं इस पे थोड़ा थोड़ा घी लगा रही हूँ। जैसे हम लोग आलू का पराठा बनाते हैं या कोई भी स्टफ पराठा बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसे दोनों साइड से पलट के सेक लेना है और बहुत टेस्टी बनता है। मैं फिर से कहना चाहूंगी आप सबको कि इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा, ये रेसिपी आप सबको बहुत पसंद आएगी। और इसमें जो भी सब्जियां वगैरह यूज हुई हैं अपने टेस्ट के हिसाब से और भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप चाहे तो और भी सब्जी कॉर्न और मटर और पनीर वगैरह इसकी स्टफिंग में और भी ज़्यादा डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो उस हिसाब से। तो एक साइड हो चुका है, दूसरी साइड हम इसे पलट देंगे और उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा फिर से घी लगाएंगे और बस ऐसे ही दोनों साइड इसे हमें अच्छे से सेक लेना है। फ्रेंड्स मेरे चैनल पे और भी रेसिपी है, ब्लॉग है, तो अगर आपको अच्छा लगेगा तो एक बार विजिट जरूर करिएगा। और चाट मसाले की जो रेसिपी है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी, वहां से आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। और होममेड चाट मसाला एक बार आप बना के ट्राई करेंगे ना तो उसका टेस्ट इतना ज़्यादा आपको पसंद आएगा, तो फिर आप रेडीमेड चाट मसाला यूज़ करना बंद कर देंगे, क्योंकि घर का चाट मसाला और भी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पराठा हमारा काफ़ी अच्छे से तैयार हो रहा है। तो बस दोनों साइड इसकी हमें उलट पलट के सेक लेनी है। आप चाहे तो इसे छोटा भी बना सकते हैं, नहीं तो अगर आप एक बार में इतना बड़ा पराठा बनाएंगे तो एक खाने के बाद पेट एकदम भर जाता है, बिल्कुल जगह नहीं रहती है दूसरा खाने के लिए, तो आपका थोड़ा सा टाइम भी बच जाएगा। और ये दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से सेक लेना है। ये साइड तो प्रॉपर सिक चुकी है, दूसरी साइड भी अच्छे से सेक रहे हैं, इसे हम थोड़ा थोड़ा प्रेस करके। तो यहाँ पे अब मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है, ये पराठा हमारा बिल्कुल तैयार है। तो बस ये जो तवा आपको दिख रहा है ना, इस पे हम इसका फिर से एक मसाला बनाएंगे जो कि बहुत ही स्पेशल है इस रेसिपी का। तो तवे में मैंने थोड़ा सा घी डाला है, उसके बाद थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ा सा शिमला मिर्च, थोड़ा सा गाजर डालेंगे और उसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये है इस पराठे की खासियत कि इसे राजा रानी पराठा क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसे काफ़ी अच्छे से सजाया जाता है। हालांकि राजा रानी बोलने का रीज़न तो मुझे भी नहीं पता है, आपको पता होगा तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा मेयोनीज डाल दूंगी, आपको मेयोनीज पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह पे आप चीज़ वगैरह डाल सकते हैं। और अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, जैसे हम लोग भाजी बनाते हैं ना तवे पे, बिल्कुल वैसे ही। और थोड़ा सा इसमें चाट मसाला डाल दिया है और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। प्रॉपर ये रेसिपी फॉलो करके इसको ट्राई जरूर करिएगा। और ये आप देख सकते हैं इसे मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये मसाला हमारा रेडी है। तो अब हम इसे जो हमने पराठा निकाल के रखा था प्लेट पे ना, पराठे के ऊपर डाल देंगे और उसके बाद इसे हमें पराठे पे ही स्प्रेड करना है। और ये सब डालने के बाद ना इतना हैवी हो जाता है ना, टेस्टी तो होता ही है, साथ में आप इसे एक खा लेंगे तो आपका पेट अच्छे से भर जाएगा, दूसरी कोई चीज़ खाने के लिए जगह नहीं बचेगी। तो ये हैवी ब्रेकफास्ट है और आप इसे लंच में भी खा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, डिनर में भी खा सकते हैं, आपको जैसे खाना पसंद है उस तरीके से आप इसे खा सकते हैं। तो यहाँ पे अब मैं इसे थोड़ा सा गार्निश कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने इस पर डाला है चीज़। चीज़ डालने के बाद डालेंगे इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और धनिया और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा इसके ऊपर से पनीर ग्रेट करके डाल देंगे। और इसमें आपको चीज़ और भी ज़्यादा डालना है तो डाल सकते हैं, और जो भी सब्जियां ऊपर से आप पसंद करते हो डाल के खाना वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें पनीर डाल दे रही हूँ ग्रेट करके और ये हमारा पराठा लगभग तैयार हो चुका है। और पनीर डालने के बाद इस पर थोड़ा सा हम चाट मसाला डाल के इसे अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे इस पर चाट मसाला और बस ये पराठा हमारा बनके तैयार हो जाएगा। और आप चाहें तो इसे कट करके फिर गार्निश करें, नहीं तो गार्निश करके फिर इसे कट कर सकते हैं। तो अब मैं इस पर थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ और उसके बाद इसे कट करेंगे और ये पराठा हमारा बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे हम लोग पिज़्ज़ा कट करते हैं वैसे इस पराठे को काट रहे हैं और उसके बाद बिल्कुल ये रेडी है खाने के लिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बहुत सिंपल रेसिपी है। तो आप देख सकते हैं ये राजा रानी पराठा हमारा बिल्कुल बनके तैयार है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसे ट्राई जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स मेरे चैनल पे और भी रेसिपीज़ हैं, ब्लॉग हैं, तो एक बार विजिट जरूर करिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर करिए। और अगर आप मुझे कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो मैं